हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं। आपने देखा होगा कि अधिकतर हवाई जहाज़ सफ़ेद रंग की होती हैं। क्या आपको इसके पीछे का कारण पता है? तो सुनिए, दरअसल हवाई जहाज़ को सफ़ेद रंग से पेंट करने के पीछे का कारण यह है कि सफ़ेद रंग ऊर्जा का कुचालक होता है और अपने ऊपर गिरने वाली सूर्य की अधिकतर किरणों को परावर्तित कर देता है, जिससे जहाज़ की बाहरी सतह अधिक गर्म नहीं होती है। और सफ़ेद पेंट होने की वजह से अगर हवाई जहाज़ की बाहरी सतह पर नुकसान होता है तो उसे आसानी से दिखाई देता है। और अगर जहाज़ कहीं दुर्घटनाग्रस्त हो जाए तो सफ़ेद रंग होने की वजह से उसे आसानी से ढूंढा जा सकता है। यही कारण है कि अधिकतर हवाई जहाज़ सफ़ेद रंग की होती हैं। ऐसे ही दमदार फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।